بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے ویلنٹائن ڈے. یہ ایک اہم موضوع ہے کیونکہ ویلنٹائن کا جو تہوار ہے ہماری اسلامی ثقافت میں سرایت کرتا جا رہا ہے، اور یہ ایک فتنہ ہے، ایک بدعت ہے، ایک گمراہی ہے، اور سب سے بڑھ کے ایک بہت بڑا گناہ ہے جس کے ہم مرتکب ہو رہے ہیں. تفصیل میں جانے سے پہلے، اس دن کا جو پس منظر ہے، بیک گراؤنڈ ہے، وہ جاننا ضروری ہے. سینٹ ویلنٹائن جو ہے، اس کا زمانہ 3rd century BC کا ہے. یہ ایک عیسائی عالم تھا، کیتھولک تھا، اور جو کیتھولک علماء ہیں وہ عام طور پہ شادی نہیں کرتے، تو کسی جرم میں اسے جیل ہو گئی. اور جیل میں جو جیلر کی بیٹی تھی، اس سے موصوف کو عشق بھی ہو گیا، اور پھر خفیہ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. یعنی سادہ الفاظ میں، یہ ان سے بدکاری کے مرتکب ہوتے رہے، اور جیلر کی بیٹی جو ہے وہ تحفے میں اسے سرخ گلاب پیش کرتی تھی. رومن امپائر تھی اس زمانے میں، اور اسے جو بھی جرائم تھے اس کے عوض سزائے موت ہو گئی. اور یہ 14 February 270 کی بات ہے. اس کے بعد یہ ہوا کہ جب عیسائیت کو اقتدار ملا، تو یورپ کے کسی گاؤں میں چند نوجوانوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ گاؤں کی تمام لڑکیوں کے نام لکھیں گے پرچیوں پہ، اور ایک ٹوکری میں ڈالیں گے، اور ہر نوجوان ایک پرچی اٹھائے گا، اور جس لڑکی کا نام نکلے گا وہ اس کے لیے سال بھر اس کی گرل فرینڈ رہے گی، اس کی محبوبہ رہے گی. یہ سینٹ ویلنٹائن کی یاد میں انہوں نے یہ کیا، اور تب سے یہ جو دن ہے ان کے ہاں عید کے دن کا درجہ اس نے حاصل کر لیا. اور اگر آپ دیکھیں تو عیسائیت میں کرسمس کے بعد جو سب سے مشہور دن وہاں منایا جا رہا ہے وہ ویلنٹائن کا دن ہے. اور عرب دنیا میں، آپ کو معلوم ہوگا کہ بہت سے ایسے عرب بھی ہیں جو عیسائی ہیں، مثلا آپ لبنان میں دیکھیں تو تقریباً آدھی آبادی عربوں کی وہاں عیسائیوں کی ہے، مصر میں بھی تقریباً 15% عیسائی آباد ہیں، تو وہ اس دن کو عید الحب کہتے ہیں یا عید الاشاق کہتے ہیں، کہ عاشقوں کی عید یا محبت کی عید. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس دن کو بطور عید کے منایا جا رہا ہے عیسائی دنیا میں. اور مسئلہ یہ ہے کہ ہم مسلمان اس دن کو منانا شروع ہو گئے ہیں، جو کہ ایک خطرناک بات ہے، ایک غلط بات ہے. اب سوال یہ ہے کہ ہم کیوں اس دن کو منانے سے منع کرتے ہیں؟ بعض دفعہ لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی علماء کو کیا ہو گیا ہے کہ کوئی بھی اچھا موقع آتا ہے، خوشی کا موقع آتا ہے، تو یہ ٹانگ اڑا دیتے ہیں، اعتراض کرتے ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ اس دن کو منانے میں علماء رکاوٹ ہیں، منع کر رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ گو کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو مرد اور عورت کا تعلق ہے اسے حرام قرار نہیں دیا، بلکہ ایک پاکیزہ طریقے سے اس کو باہم استوار کیا ہے، اور وہ پاکیزہ طریقہ نکاح کا طریقہ ہے، شادی کا طریقہ ہے، اور میاں بیوی کے درمیان محبت اور الفت پیدا فرمائی ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس رشتے کو
अपनी निशानियों में से एक निशानी बताया है। सूरह रूम का अगर आप मुतालिया करें तो उसमें आयत है, वमिन आयाति ही अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़्वाजल लितस्कुनू इलैहा वजअला बैनकुम मवद्दतन व रहमा, कि उसकी आयात में अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्ही में से तुम्हारे जोड़े पैदा किए, तुम्हारी बीवियाँ पैदा की, औरतों के लिए मर्द पैदा किए, मर्दों के लिए औरतें पैदा की, और मकसद ये है कि ताकि तुम सुकून हासिल करो और तुम्हारे दरमियान मोहब्बत रहमत उल्फत पैदा फरमाई। ये अल्लाह का एक मौजज़ा है। इसके अलावा अगर हम इस ताल्लुक़ को तलाश करें शादी के बंधन के अलावा, तो उसके लिए फिर हमारे दीन ने बहुत सख्त सज़ाएँ रखी हैं। एक वजह यह भी है मना करने की कि शादी के बंधन के अलावा जो भी ताल्लुक़ इंसान कायम करता है गैर महरम औरतों से, या कोई भी औरत किसी गैर महरम मर्द से ताल्लुक़ कायम करती है, तो इस्लाम उसे सख्त नापसंद करता है और इसे फहाशी और उरियानी के ज़ुमरे में लाता है। सूरह नूर में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नल लज़ीना युहिब्बून अन तशीअ अल फाहिशतु फिल लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरा। वो लोग जो मुसलमान मुआशरे में फहाशी फैलाना चाहते हैं, उनकी ये ख्वाहिश है कि किसी तरह फहाशी परवान चढ़े मुसलमान मुआशरे में, तो उनके लिए इस दुनिया में भी और आखरत में भी शदीद तरीन अजाब है। तो ये अल्लाह की तरफ से एक वार्निंग है हमारे लिए, मुसलमानों के लिए, और गैर मुस्लिमों को भी अल्लाह ताला मुखातिब हैं। अल्लज़ीना में तमाम लोग शामिल हो जाते हैं। कोई भी शख्स या कोई ग्रोह, मुसलमान हो या गैर मुस्लिम, अगर वो मुसलमान मुआशरे में फहाशी फैलाना चाहता है तो फिर वो इस आयत की जद में आ रहा है कि उसके लिए इस दुनिया में भी शदीद तरीन अजाब होगा और आखरत में तो अजाब होगा ही। तीसरा नुक्ता ये है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए ईद के त्यौहार मुकर्रर फरमा दिए हैं, और इसके अलावा जितने भी ईद के त्यौहार चले आ रहे थे ज़माने जाहिलियत में, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कैंसिल फरमा दिया। मसलन एक हदीस है, सुनन अबू दाऊद शरीफ में है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं, फरमाते हैं, क़दीमा रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-मदीना वलहुम यौमानी यलअबूना फीहिमा, कि जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमा के मदीना तशरीफ़ लाए तो अहले मदीना दो त्यौहारों को ईद के तौर पर मनाते थे, उसमें उनकी खेल कूद होती थी, तफरीह का सामान होता था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, मा हादानिल यौमान, कि ये जो दो दिन हैं जिनको आप बतौर ईद के मना रहे हैं, ये क्या दिन हैं? तो आपने फरमाया, तो लोगों ने कहा, क़ालू कुन्ना नलअबु फीहिमा फिल जाहिलिया, कि इन दो दिनों में हम अपना तफरीह का सामान करते हैं, ज़माने जाहिलियत से ये दिन चले आ रहे हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अल्लाह कद अब्दलकुम बिहिमा खैरम मिन्हुमा यौम अल अदहा व यौम अल फितर, कि अल्लाह ताला ने इन दो दिनों के इवज़, ये जो दो दिन तुम ज़माने जाहिलियत से मनाते चले आ रहे हो, इन दो दिनों के बदले अल्लाह ताला ने इनसे भी बेहतर दिन तुम्हें अता कर दिए हैं। ईद उल अज़हा का दिन है और ईद उल फितर का दिन है। तो ये दो ईदें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए मुकर्रर फरमाईं, और इस हुक्म के ज़रिए जो पहले की ईदें चली आ रही थीं ज़माने जाहिलियत से, उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़त्म कर दिया, उन्हें कैंसिल फरमा दिया। तो इससे ये साबित होता है कि हर वो ईद जो अहले इस्लाम की ईद नहीं है, उसका मनाना हमारे लिए जायज़ नहीं है। तो ये एक लम्हा फ़िक्रिया है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और तंबीह भी फरमाई है, आपने फरमाया है, मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिन्हुम, जो शख्स किसी कौम से मुशाबहत इख्तियार करेगा वो उन्हीं में से शुमार होगा और क़्यामत के दिन भी उन्हीं में से उठाया जाएगा। इसी तरह एक और तंबीह फरमाई है, वार्निंग दी है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आपने फरमाया है कि एक वक्त ऐसा आएगा कि जब तुम लोग कुफार की पैरवी करना शुरू कर दोगे, उन लोगों की जो तुमसे पहले थे, उन उम्मतों की
जो तुमसे पहले थे उनकी इस तरह पैरवी शुरू कर दोगे कि अगर वो किसी गोह की बिल में घुस जाएं तो तुम भी उनके पीछे घुस जाओगे। तो सहाबा फरमाते हैं कि हमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल, क्या आप यहूदो नसारा की बात कर रहे हैं? तो आपने फरमाया, और कौन है जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ? यानी ये दो कौमें ऐसी हैं कि आप इनकी पैरवी करेंगे और अंधाधुंध पैरवी करने में लग जाएंगे। यानी ये एक तंबीह है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, और हमें सोचना है कि क्या हम वैसे तो नहीं कर रहे, वो काम तो नहीं कर रहे जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें रोका है। अब ये हमें देखना है कि हमारी जिम्मेदारी क्या है। हम वालिदैन हैं, हम औलाद भी हैं, हम असातिज़ा हैं, हम उलमा हैं, हम ताजिर हैं, हम मीडिया वाले हैं। तो हम में से हर एक की फ़र्दन फ़र्दन भी और गरोह के तौर पर भी ज़िम्मेदारी आयद होती है। वालिदैन पर ये ज़िम्मेदारी आयद होती है कि बच्चों को रोकें कि वो इस त्यौहार में किसी तरीके से भी शामिल ना हो। यानी कम से कम इतना तो ज़रूर कहें कि इस रोज़ वो किसी किस्म की सुर्ख चीज़ नहीं ख़रीदेंगे, ना सुर्ख फूल ख़रीदेंगे, ना सुर्ख गुब्बारे ख़रीदेंगे, ना सुर्ख और चीज़ें ख़रीदेंगे, कोई और तोहफ़ा, क्योंकि उसका ताल्लुक इस दिन से जोड़ा जा रहा है और ये बहुत बड़ी गुमराही है। इसी तरह अल्लाह ताला ने बाज़ बच्चों को बहुत हिदायत दी होती है, समझ दी होती है, वो अपने वालिदैन को भी अदब से एहतराम से टोक सकते हैं। अगर वो देखें कि वालिदैन इस गुमराही में मुब्तला हो रहे हैं, तो बच्चों पर भी ये फ़र्ज़ आयद होता है। अगर अल्लाह ने उन्हें शऊर दिया है तो वालिदैन को वो एहतराम से रोक सकते हैं। इसी तरह असातिज़ा की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने क्लासरूम्स में बच्चों को अख़लाक के हवाले से तरबियत दें, इस दिन के हवाले से उन्हें तंबीह करें कि ये एक मुशरिकाना त्यौहार है, इस्लाम से बहुत पहले का चला आ रहा है, और किस तरह इसकी शुरुआत हुई है एक ऐसे शख्स से जो बेराह रवी का और बदकारी का शिकार रहा और आखिर में उसे अपने इस जराइम पर सज़ाए मौत हुई, उसके याद में ये दिन मनाया जा रहा है और उसे बढ़ा चढ़ाकर उसका तذکرہ किया जा रहा है। और ताजिर बरादरी का भी ये फरीज़ा है, ये ज़िम्मेदारी है कि अल्लाह से डरें, ये जो सामान है जो इस दिन की मुनासबत से लाया जाता है इसे इम्पोर्ट न करें, इसकी ख़रीदो फ़रोख्त न करें। इसी तरह हमारे जो उलमा हैं, आइम्मा मसाजिद हैं, खुतबा हैं, उनकी भी ज़िम्मेदारी बनती है कि मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस मकसद के लिए इस्तेमाल करें, ये जो बिदअत और गुमराही हमारे दरमियान फैल रही है इससे खबरदार करें, लोगों को रोकें। और आखिर में मीडिया की ज़िम्मेदारी बनती है कि इस्लामी तशख़्ुस को न खोएं, उन लोगों में शामिल ना हों जो फहाशी फैला रहे हैं, बल्कि उन लोगों में शामिल हों जो फहाशी को रोकने वाले हैं, फहाशी के आगे बंद बांधने वाले हैं। आखिर में मैं एक रिसर्च का ज़िक्र करता हूँ जो मिस्र की यूनिवर्सिटी है, जामिया काहिरा, कैरो यूनिवर्सिटी, उन्होंने की है। उन्होंने कई हज़ार शादीशुदा जोड़ों की इंटरव्यू लिया, सर्वे किया, और वो इस नतीजे पर पहुँचे कि वो शादियाँ जो पहले एक मोहब्बत की कहानी से गुज़री हैं, यानी पहले लड़का और लड़की में मोहब्बत का सिलसिला शुरू हुआ और फिर वो शादी पर जाके ख़त्म हुआ, तो वो कहते हैं कि ऐसी जो शादियां हैं वो 88% नाकाम हुई, और वो शादियां जिसमें वालिदैन शरीक थे, बुज़ुर्ग शरीक थे, उनकी रहनुमाई शामिल थी, वो 70% हैं जो कामयाब हुए। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है हमारा जो ख़ानदानी निज़ाम है उसके नाकाम होने का, कि लड़का लड़की ख़ुद से कोई फ़ैसला कर लेते हैं और गुमराह हो जाते हैं, सीधे राह से भटक जाते हैं। और यहाँ तक भी सुना गया है कि बाज़ ख़वातीन ये कहती हैं कि अगर हम वैलेंटाइन वाले दिन अपने खामिद को कोई तोहफ़ा दे दें तो क्या ये गलत है? तो भाई ये भी तो आप सोचें कि आप अपनी निस्बत किससे जोड़ रहे हैं, यानी उस फजूल आदमी से, बदकार आदमी से अपनी निस्बत जोड़ रहे हैं। हमारे लिए जो रोल मॉडल है वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हैं और आपकी अज़वाज मुतहरात हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जिस तरह आपका ताल्लुक़ था अपनी अज़वाज मुतहरात से, उसकी हमें
پیروی کرنی چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیرکم خیرکم لی اہلی ہی وانا خیرکم لی اہلی, کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ بہترین ہے, اخلاق میں اچھا ہے, اور میں تم میں سے سب سے بہتر ہوں اپنی بیویوں کے ساتھ. تو یہ ایک طریقہ ہے, یہ ایک ماڈل ہے, نمونہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے ہیں. ہمیں آپ کا اتباع کرنا چاہیے, نہ کہ وہ لوگ جنہیں دنیا نے بدکار کہہ کے سزائے موت دی, اور ایسا تہوار جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اس سے ہمیں بچنا چاہیے, اس سے دور بھاگنا چاہیے, اور اپنے آپ کو, اپنے بچوں کو, اپنے طالب علموں کو, اپنے سننے والوں کو, خواہ وہ بطور طالب علم سن رہے ہوں یا مسجد میں ہمارے نمازی ہوں اور آپ امام ہیں, آپ کا خطبہ سن رہے ہوں, ہم سب پر یہ فرض ہوتا ہے, تاجروں پر بھی یہ فرض ہوتا ہے کہ ایسی چیزیں درآمد نہ کریں جو اس دن کی مناسبت سے استعمال کی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ایسی گمراہیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ.